السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، نحمده نصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بھائیو اور بہنو، آج کے دور کی شادیاں ہیں یا خانہ بربادیاں ہیں، یہ سب کو بہت اچھی طرح معلوم ہے. ان بربادیوں کو روکنے کے لیے شریعت نے جو سیدھے سیدھے طریقہ بتایا ہے وہ یہ ہے کہ من رآ منکم منکرن، آپ سب جانتے ہیں کہ برائی کو جب دیکھو تو اپنے ہاتھ سے روکو، یا زبان سے، یا کم از کم دل سے نفرت کرو. ہمارے علماء یقیناً جہیز کو جائز نہیں کہتے، فضول خرچی کو جائز نہیں کہتے، یہ تقریبات، یہ رسومات، ان تمام کسی چیز کو جائز نہیں کہتے، لیکن جہاں تک معاملہ ہے ایسی تقریبات میں شرکت کا، اس کے تعلق سے علماء کا بیان واضح نہیں ہے. اگرچہ کہ وہ علماء حق جو ایسی شادیوں کا مکمل بائیکاٹ کرنے کا فتویٰ دیتے ہیں، ایسی شادیوں کے جائز بائیکاٹ کرنے کو مکمل جائز کہتے ہیں، ان کے ہم نے تین تین چار چار منٹ کے ویڈیوز کو ہمارے یوٹیوب چینل جس کا نام ہے اجماع، اس کے اوپر ڈال دیا ہے. اس میں اہل حدیث علماء، دیوبندی علماء، بریلوی علماء، ان تمام علماء کے بیانات موجود ہیں. لیکن انفارچونیٹلی علماء کی میجورٹی جو ہے وہ ڈبل مائنڈڈ ہے، وہ کنفیوزڈ ہے. ان کا اسٹینڈ بالکل ایسے ہے کہ جہیز تو حرام ہے، ایسی فضول خرچیاں بالکل حرام ہیں، لیکن ان میں جانے کا جہاں تک معاملہ آتا ہے، کوئی کہتا ہے یہ مباح ہے، کوئی کہتا ہے اگر خوشی سے، یہ تمام ایکسکیوزز بالکل ایسے ہی ہیں جیسے شراب کے حرام ہونے پر کسی کو اختلاف نہیں ہے، لیکن اچانک شراب کو مکمل چھوڑ دینے کے معاملے میں یہ ڈبل مائنڈڈ ہیں. یہ جانتے ہیں کہ گٹکے کی وجہ سے مریض بالکل مرنے کے قریب ہے، آخری اسٹیج پر ہے، گٹکا ہی اصل حرام ہے جو اس کی زندگی کو برباد کر رہا ہے، اس پہ اتفاق ہے سب کو، لیکن گٹکا چھوڑنے کے لیے کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، اتنے سال کی عادت ہے، فوری نہیں چھوٹے گی، تھوڑا تھوڑا کر کے، شدت پسندی نہیں ہونی چاہیے. ان لوگوں کا یہ ایٹیٹیوڈ ہے. اب ایسا لگتا ہے کہ کم سے کم شادیوں کے معاملے میں جتنی زیادہ بربادیاں ہو چکی ہیں، ابھی اسی ہفتے ایک لڑکی سورت کی جو عائشہ نام تھا اس کا، اس نے خودکشی کی ہے، اس کی وجہ سے پورے ہندوستان پاکستان کے مسلمانوں میں کھلبلی مچی ہوئی ہے. ہر آدمی ایک احتجاجی بیان جاری کر رہا ہے، ہر آدمی تبصرے کر رہا ہے کہ اس کے ذمہ دار کون ہیں، یہ کیوں ہوا، یہ کیا ہوا. لیکن اصل مسئلہ جب تک کہ علماء اس معاملے کو لیڈ نہیں کریں گے، جب تک کہ وہ اس کو، اس جہیز کو اور ایسی ہر وہ چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہے، اس کو مکمل حرام اور ایسی دعوتوں میں شرکت کو ناجائز نہیں کہیں گے، یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور ایسا لگتا ہے آج کہ شادیوں کے معاملے میں عوام سے زیادہ خود علماء کے اصلاح کی ضرورت ہے. ہم نے اسی سلسلے میں اپنے چند مشہور علماء کے جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کے بارے میں ویڈیوز کا سلسلہ شروع کیا تھا. پہلے آپ نے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں ایک ویڈیو سنی، پھر اس کے بعد ہم نے پاکستان کے مشہور اہل حدیث رہنما حضرت علامہ ہشام الہی ظہیر کے بارے میں آپ کے سامنے ہم نے پیش کیا. آج اہل حدیث ہی کے ایک بہت بڑے شیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ، ان جن کا ہندوستان پاکستان کے تمام اہل حدیث حضرات میں اور دیگر حضرات میں بھی کافی چرچا ہے، لوگ ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، ان کی ہر بات کو شرعاً اور فتوے کے طور پر ہی سمجھتے ہیں. آج ہم ان کی دو ویڈیوز کے بارے میں بہت تفصیل سے گفتگو کریں گے. لیکن ایک بات تمہیداً یہ اچھی طرح جان لیجئے کہ ہمارا مقصد کیا ہے. دیکھیے، آج کے دور کا بدترین مسئلہ ہے شادیاں، اور شادیاں ہی مسلمانوں کی غربت اور افلاس کا سبب ہیں. اور اس غربت اور افلاس، آپ تو جانتے ہی ہیں کہ غربت تمام برائیوں کی جڑ ہے. یہ اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غربت اور افلاس کے علاج کے لیے جو حدیث بیان فرمائی ہے، اس حدیث پر ہم عمل نہ کریں. یعنی نکاح کو اتنا آسان کر دو کہ زنا مشکل ہو جائے. اور سب سے بہترین نکاح وہ ہے جو سب سے آسان ہو، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو اس کا مطلب یہ کہ جب سب سے بدترین نکاح وہ ہے جس میں زیادہ سے زیادہ خرچ ہو، یہ بدترین نکاحوں کا سلسلہ جب تک بند نہیں ہوگا، اس میں شرکت کرنا، ایسی شادی کا دعوت نامہ قبول کرنا، یہ اصل جرم ہے. یہ جب تک ختم نہیں ہوگا، جہیز پر، فضول خرچی پر جتنے بیانات ہوں گے، واعظ ہوں گے، تقاریر ہوں گے، محاضرات ہوں گے، یہ سارے کے سارے ویسٹ آف ٹائم کر رہے ہیں. اب آئیے حضرت شیخ مقصود الحسن فیضی صاحب کی اس ویڈیو کی طرف. انہوں نے جو بہت اہم باتیں کہی ہیں جس پر ہم گفتگو کرنے والے ہیں، سب سے پہلی بات انہوں نے یہ فرمائی ہے کہ اگر کوئی بغیر دکھاوے کے، بغیر تکبر کے اپنی پوری خوشی سے کھلائے
तो शरअन जायज़ है, इसमें कोई कबाहत नहीं है। और शेख फरमाते हैं कि किसी कौम या जमात की जो आदत है यानी चलन रविश ट्रेडिशन, उसके ऊपर हुर्मत का हुक्म नहीं लगाया जा सकता। और ये शादियों के, ये खानों के, ये थोड़े बहुत खुशी से जहेज़ वगैरह के जवाज के मामले में आपने, हज़रत शेख ने फतावा नज़ीरिया और फतावा सनाया के दलाइल पेश की हैं। इसके अलावा और दो तीन अहम बातें हैं जो मैं आपके सामने पेश करूँगा। पहले आप ये वीडियो देखिएगा पूरी। साथी पूछते हैं कि लड़की के घर पे जो खाना खाने की या बारात की जो दावत हुआ करती थी, आजकल पहले तो इसको कुछ नहीं कहा जाता था, लेकिन आजकल बहुत सारे उलमा इकराम कहें या खुतबा कहें, देखने में आता है इसको बिदत का हुक्म लगाते हैं। शेख साहब, लोग कंफ्यूज में हैं कि अगर किसी कोई शख्स या बारात अगर लड़की के घर जाए, 10, 15, 20, 50, 100 की तादाद में भी अगर चली जाए, तो उनके घर या उनकी दावत का खाना क्या हुक्म रखता है? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين। देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीथ जो सुनन दारकुतनी वगैरह में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन्ना अल्लाह फरद फराइद फला तुज़य्युहा व हर्रम अशिया फला तंतहिकुहा وحدد حدودا فلا تعتدوها। अल्लाह ने कुछ फ़र्द चीज़ें की हैं, उनको ज़ाय ना करो। कुछ चीज़ों को हराम करार दिया है, उन्हें के करीब ना जाओ। और कुछ हदें मुतय्यन की हैं, जिन हदों को पार ना करो। और चौथी चीज़ आपने बयान फरमाई, वसकता अन अशिया मिन गैर निसियान फला तबहथु अनहा। और कुछ चीज़ों के बारे में भूल करके नहीं, यानी अल्लाह भूला नहीं है, वैसे ही कुछ चीज़ों के बारे में अल्लाह ने खामोशी अख्तियार की है, तो उसके पीछे ना पढ़ो, उसकी तलाश में ना रहो कि हाँ ये हलाल है कि हराम है। अगर वो चीज़ तुम्हारे लिए फ़र्द होती या हराम होती या कोई शरई हद होती तो अल्लाह ताला उसको ज़रूर बयान फरमाता। नहीं बयान फरमाया, इसका मतलब यह है कि वो इंसान के आदात में से है। और हर कौम हर जमात की जो आदत होगी वो उसके ऊपर अगर अमल करता है तो उसकी हुरमत का हुक्म नहीं लगाया जा सकता। यही मामला बारात का जाने या ले जाने या लड़की के यहाँ किसी किस्म का खाना खाने का है। अगर वो चीज़ बाद वो खराबियां जो लोग उसमें पैदा कर लेते हैं, मिसाल के तौर पर लड़के वाले ये शर्त लगाते हैं कि हम इतने ही आएंगे, ऐसा खाना होना चाहिए, ये सारी चीज़ें बकवास हैं, इसकी कोई इजाज़त शरीयत में नहीं है। अलबत्ता ये है कि अपनी खुशी से लड़की वाला ना उसमें रिया पाया जाए, ना उसमें दिखावा पाया जाए, ना तकब्बुर पाया जाए, तो अगर कुछ खिलाता है तो उसके दावत खाने में कोई हर्ज की बात नहीं है, चाहे पड़ोसी हों, लड़के वाले हों, या उसके रिश्तेदार जो दूर से आए हों, शरान इसके अंदर कोई कबाहत नहीं है। अब अगर इसे किसी मसलहत के तहत रोका जाए तो अलग मसला है, लेकिन शरई तौर पर इसमें कोई कबाहत नहीं है। और यही फतवा हमारे उलमा का रहा है। इस सिलसिले में कई सफहात पर मुश्तमिल फतावा नज़ीरिया के अंदर एक बल्कि दो फतवे मौजूद हैं, बल्कि बाद फतावे फतावा सनाइया ही के अंदर मौजूद हैं, उनमें यही इख्तियार किया गया है कि ये चीज़ जायज़ है। बल्कि अगर कोई इस नीयत से करता है कि मेहमान की मेहमान नवाजी इस्लाम के अंदर दाखिल है, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम दैफा, इस नीयत से करता है तो ये मुस्तहब का हुक्म होगा। जो लोग तफसील चाहते हैं इस मौजू से मुतालिक, वो फतावा नज़ीरिया निकाह के बयान में उठा करके उसे देख लें। बड़ी अच्छी तफसील शेखुल कुल रहमहुल्लाह ने वहाँ पर बयान की है। वल्लाहु आलम व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। यहाँ पर एक इश्काल होता है कि अगर कोई कहे कि हम लोग इतने आ रहे हैं, यानी लड़के वालों की तरफ से कभी कभी ये लिस्ट चली जाती है कि हम 150 आ रहे हैं, 200 आ रहे हैं, एक बस आ रहे हैं, दो बस बल्कि आते हैं, तो ये लड़के वालों का बोलना जायज़ होगा? लड़के वालों का बोलना अगर एक हद में है, सिर्फ बताना ये है, और लड़की वाले पर उसकी वजह से कोई बोझ नहीं है, यानी बतौर शर्त के नहीं है, बतौर इत्तला के है, फ़र्क है दोनों में। एक बात है बतौर शर्त नहीं है, भाई हम इतना आएंगे, आपको इतने का इंतजाम करना है, जैसे बहुत से लोग करते हैं, तो ये चीज़ नाजायज़ है, ये चीज़ नाजायज़ है। क्यों?
कुल शर्तिन लैसा फी किताब अल्लाह वह बातिल, हर शर्त जो किताब अल्लाह में नहीं वो बातिल है। क्यों? इसलिए कि इससे लड़की वालों पर गैर जरूरी बोझ पड़ सकता है, गैर जरूरी बोझ पड़ सकता है, हो सकता है उसकी इस्तात इतने की ना हो। आप 200 लेकर के जा रहे हैं और आपके साथ गाड़ियां भी हैं और पिछले जमाने में जो घोड़े भी लेके जा रहे हैं, गधे वो ऊंट भी हैं, हर एक के खाने के इंतजाम वो कहां से करेगा, है कि नहीं है। लेकिन बकौर इत्तला के हो कि आप परेशान ना होइएगा, देखिए उम्मीद है कि हम इतने लोग आएंगे ताकि उसका इंतजाम कर ले, तो इसमें कोई हरज नहीं है। फर्क है बतौर इत्तला के और बतौर शर्त के। आपने शेख मकसूदुल हसन फैजी हफिजहुल्लाह की इस वीडियो को गौर से सुना होगा, आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि शेख के इल्म का ज़खीरे का अहाता नहीं किया जा सकता, और हिंदुस्तान पाकिस्तान के बेशुमार लोग आपकी बात को अपने लिए बेहतरीन रहनुमाई समझते हैं, आपकी हर बात को यकीनन शरई दलील समझते हैं, और ये अल्लाह ताला की तरफ से है। अल्लाह ताला जिसको चाहे इल्म और मुकाम अता करे, हम इस तक नहीं पहुंच सकते। हम तो बस एक तालिब इल्म के तौर पर एक मारूजा पेश करना चाहते हैं, इससे पहले कि शेख साहब की दो तीन अहम बातों के नतीजे में जो इश्कालात पैदा हो रहे हैं वो पेश करें। तमीदन ये बात समझ जाइए कि आज के दौर की शादियां जो बदतरीन मसला हैं, इसकी जो इसलाह होगी, चूंकि ये नए दौर का मसला है, इसकी इसलाह नए दौर के इज्तिहाद या नए दौर के इजमा के जरिए होगी। 100 साल 200 साल या 1200 साल पहले जो फतावे लिखे गए हैं उनके जरिए आज के दौर की इसलाह मुमकिन नहीं है। दूसरी बात यह है, फतावे वही नहीं होते, अपने अपने दौर के जो उलमा होते हैं, फुकहा होते हैं, अपने हालात के पेश नज़र कुरान और हदीस की बेहतर से बेहतर मोस्ट प्रैक्टिकल जो तावील हो सकती है, जो ताबीर हो सकती है, वो पेश करते हैं। और ये फिकही उसूल है कि वक्त हालात या मकाम प्लेस बदलने के साथ ही फिर वही फतावे या वही फतवा या वही जो बैन किया गया है वही बाकी रहे, ऐसा नहीं होता। वक्त बदलने के साथ, जगह बदलने के साथ फतवे बदल जाते हैं, चलन चूंकि हालात बदल जाते हैं चलन बदल जाता है। अब बाद के दौर के उलमा का ये फरीजा है कि वो अपने मुतकद्दमीन, वो जिसको भी फॉलो करते हैं, उन्हीं के तरीके को, उन्हीं की सुन्नत को जारी रखते हुए अपने हालात के तनाजुर में कुरान और हदीस की सही तावील पेश करने की कोशिश करें, ना कि पुराने फतवों को जाके जो 100 साल 200 साल पहले के हैं उनको आज 2021 के अंदर नाफिज करने की कोशिश करें, ऐसे नहीं हो सकता। हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि जो फतावे होते हैं कदीम, वो अपने दौर के उन हालात में कुरान और हदीस की जितनी मुमकिन इंसानियत के लिए बेहतर तावील हो सकती है उलमा और फुकहा करते हैं। वक्त के बदलने के साथ वो फतावे बदल जाते हैं। आज की शादियों का मसला भी बिल्कुल ऐसी है, कल जो मसलहत थी वो आज वो मसलहत बाकी नहीं रहेगी, अब ये मसलहत बदल जाएगी। जैसे शादी और खाने के जमाने, शादी और बारात और जहेज और जोड़े की रकम और खानों के बारे में इतना समझने की कोशिश कीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबा के ज़माने में या आइम्मा कराम के ज़माने तक के लड़की वालों से दो आदमी का भी खाना लेना या एक चादर भी लेने का तस्वुर ही नहीं था, इसलिए उनके फतावों में कोई दूर दूर तक इसका तस्करा ही नहीं मिलता। फिर ये ज़माना आगे बढ़ते बढ़ते अकबर आजम तक जब ज़माना आया, आपको मालूम है आलमगीरी जो लिखी गई है, दुर्रे मुख्तार जो लिखी गई 1617 से लेकर 1630 तक की लिखी गई, यानी कि ऑलमोस्ट 350-360 ईयर्स पहले तक, जब महारानी जोधाबाई ने राजपूतों की वो तमाम रस्में ला चुकी थी, लड़की वालों की तरफ से खाना, जहेज, मंजे, सांचक, डांडिये, ये तमाम जो देख रहे हैं ये रस्में अब दाखिल होना शुरू हुई थी। रफ्ता रफ्ता ये फतावे जो नज़ीरिया है शेखुल कुल हज़रत दहलवी हफीज़ाल्लाह के ज़माने में जो लिखी गई, या फतावे सनाइया है सनाउल्लाह अमृतसरी हफीज़ाल्लाह ने लिखी, ये भी लिख के ऑलमोस्ट 150 साल हो चुके हैं। 1913 में फतावे नज़ीरिया शाये हुई और 1973 में फतावे सनाइया शाये हुई, लेकिन 50 साल पहले से वो फतावे जो अखबारात और रसायल में ये देना शुरू कर चुके थे उनको एग्जा करके, तो इसका मतलब है कि 150-200 साल हो रहे हैं पूरे। तो इनका जमाना आने तक के हिंदू तहजीब यहां तक दाखिल हुई कि मुसलमानों में खिलाने का शौक बढ़ने लगा, थोड़ा बहुत जहेज देने का शौक बढ़ने लगा, तो फिर उलमा ने यह तय किया कि थोड़ा बहुत एक बिरयानी दे दी, एक छोटी सी तश्तरी में मीठा रख दिया, थोड़ा बहुत जायज है, किसी को साइकिल दे दी तो बहुत बड़ा जहेज है। और फिर ये ट्रेंड रहा कि जो बहुत खुददार लोग थे वो कुछ नहीं लेते थे, लेकिन कम खुददार लोग जो थे उनके लिए थोड़ा बहुत जहेज जायज होने लगा, खुशी से की शर्त पर। और वाकई खुशी से
ही लोग लेते थे, किसी ने दे दिया खुशी से तो शुक्रिया, किसी ने नहीं दिया तो कोई बात नहीं। लेकिन ये दौर आज चलते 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 यहां तक आ चुका है कि अब ये चीजें मस्त हो गई हैं। अब अगर इस दौर में ये नहीं देखा जाएगा फतावे नजीरिया क्या कहती है, फतावे आलमगीरी क्या कहती है, ये नहीं, बल्कि अब ये देखा जाएगा कि आज के दौर में इब्ने तीमिया जिंदा होते, आज के दौर में शेखुल कुल जिंदा होते, आज के दौर में सनाउल्ला अमृतसरी अलैहिर्रहमा रहमहुल्ला अगर जिंदा होते तो क्या लिखते, वो उसी शिद्दत से आज के इन जहेज और इन दावतों की मुखालिफत करते जितनी शिद्दत से आप बिदत की मुखालिफत करते हैं। और अगर वक्त के साथ फतावे ना बदले, वक्त के साथ इजमा और इज्तिहाद का सिलसिला जारी ना रहा, और 2021 में 200 साल और 500-600 साल पहले के फतवों को नाफिज करके ये चीज़ों को जायज़ करने की कोशिश की गई, तो फिर याद रखिए दीन भी, इस्लाम भी बुद्ध मत, जैन मत और हिंदू मत की तरह इम्प्रैक्टिकल वे और कंजर्वेटिव अहकाम का एक मजमुआ बन जाएगा, जिसमें दुश्मन तो क्या, दूर के दूसरे लोग तो क्या, आपकी नस्लें फॉलो करने से पीछे हट जाएंगी। अब आइए, मकसूदुल हसन फैजी हफिज़ुल्लाह ने जो फरमाया, इनसे सवाल किया गया कि क्या शादी के दिन जो लड़की के वाले से खाना लिया जाता है उसमें जायज़ है, उसमें जाना जायज़ है। इसके जवाब में आपने सबसे पहले एक हदीस पेश की कि इन्ना हर्रम के हराम हलाल और हुदूदुल्लाह ये सिर्फ अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं। और उसके बाद हदीस का अगला हिस्सा जो बहुत अहम है, फरमाया कि वो सकत अन अशिया इन बिन गैर निसियान फला तबहसु अनहा, यानी अल्लाह ने हलाल अल्लाह ने क़ायम किए, हराम अल्लाह ने मुतय्यन किए और हुदूदुल्लाह अल्लाह ने मुतय्यन किए, लेकिन इन लोगों से, इन लोगों की इन अहकामात में किसी किस्म की कोई एक्सेस ना करो, कोई ज्यादती ना करो, लेकिन बाज चीज़ों के ताल्लुक से सकता अल्लाह ने खामोशी इख्तियार रखी है, फला तबहसु अनहा, उनमें बहस मत करो, ऐसा नहीं कि अल्लाह भूल गया, बयान नहीं किया। तो इसका कंक्लूजन जो शेख साहब ने फरमाया, ये इसकी वजह से बहुत बड़ी गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। इसका कंक्लूजन शेख साहब ने ये फरमाया कि अल्लाह ने जिन चीज़ों के ताल्लुक से खामोशी इख्तियार की, ऐसा नहीं कि अल्लाह भूल गया बोलना, लिहाजा अल्लाह ताला खुद ये चाहता था कि हराम और हलाल की बहस में आप ना पढ़ो। अब हलाल और हराम की बहस छेड़ना, ये बहस करना है इसके अंदर, जिससे मना किया गया है कि फला तब बहस होना, इनमें बहस मत करो। यानी इस कंक्लूजन का मतलब क्या निकलता है, जो चल रहा है चलने दो, इसका मतलब डायरेक्ट ये निकलता है। अब जहेज के मामले में इस हदीस को या शेख साहब के इस बयान को हम अप्लाई करके देखते हैं कि देखिए कुरान में नाम लेकर ना जहेज का नाम आया, ना बारात के खाने का आया, किसी का चीज का नहीं आया। तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह बयान करना भूल गया था, लिहाजा जो चल रहा है चलने दो। नमाज में और भी तो चीज, कुरान में और भी तो चीजों का जिक्र नहीं आया, जैसे लंबी सीने तक और नाप तक जो दाढ़ियों का कॉम्पिटिशन है, इतनी बड़ी दाढ़ियों का कोई जिक्र हुक्म है ही नहीं, हुक्म भी नहीं है कुरान में दाढ़ी का, ये तो हदीस से लाया हमने बाद में। फिर कुरान में टोपी का, दाढ़ी का और रंगीन दस्तारों और शमलों का, हरे पीले टोपियों का, इसका कोई हुक्म मौजूद नहीं है। सिगरेट चरस हशीश का नाम लेकर कुरान में कहीं भी मना नहीं किया गया, लेकिन आप इन चीज़ों को अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल से साबित करते हैं। बस अल्लाह के नबी ने दाढ़ी छोड़ी थी, हम दाढ़ी छोड़ देंगे, अल्लाह के नबी ने कोई फातिहा नहीं पढ़ी, हम फातिहा नहीं पढ़ेंगे, हर चीज़ अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल के ताबे ही होता है। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि वजू अल्लाह के रसूल का सुन्नत का ताबे है, हर दाढ़ी सुन्नत की ताबे है, हर चीज़ है, निकाह क्यों नहीं है? निकाह जैसी अहम तरीन चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबे क्यों नहीं है? इसके ऊपर अतीउल्लाह व अतीउर रसूल का हुक्म क्यों नहीं लग सकता? फिर आप इसको सकत अन अशियान मिन गैर निसियान में शामिल कर रहे हैं कि अल्लाह ताला भूला नहीं है, लेकिन जो चीज चल रही है चलने दो, हराम हलाल की बहस मत करो। अल्लाह ताला बिल्कुल नहीं भूला, अल्लाह ताला ने वाज़े अल्फाज में फरमा दिया, वह खतकाना लकुम फी रसूलुल्लाह उसवतुन हसना, जो चीजें कुरान में बयान नहीं हुई हैं उनको देखना है, तो अल्लाह ने अपने नबी के उसवे रसूल में पूरी चीजें बयान कर दी। वो वजू कैसा करते थे, वो गुस्ल कैसा करते थे, वो सोते कैसे थे, वो शादी कैसे करते थे, ये तमाम चीजें बयान कर दी। आपको अलग से बयान करने की कोई जरूरत नहीं, इसको सकता नशियान मिन गैर निसियान में नहीं शामिल किया जा सकता, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियां मौजूद हैं, आपकी बेटियों की शादियां मौजूद हैं, सहाबा की शादियां मौजूद हैं, तरीका पूरा मौजूद है, आप इसको सकता नशियान मिन गैर निसियान में कैसे शामिल कर सकते हैं? आप कुरान की आयत पढ़िए, या ये लजीन आमनु ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिलबातिल, एक दूसरे के मालों को हराम तरीके से, बातिल तरीके से धोखा देके चीट करके मत खाओ। ये आयत आज की शादियों पे क्यों फिट नहीं होती? आप करना नहीं चाहते इसको?
इसलिए फिट होती है यह आयत कि एक दूसरे के माल को खुशी से देने और लेने के नाम पे जो जायज किया जा रहा है, आप बताइए पुलिस वाला या सरकारी अफसर जो रिश्वत मांगता है वो खुशी से ही मांगता है? अगर आपने खुशी से नहीं दिया तो वो शादी वो आपकी फाइल तो हमेशा रुकी रहेगी। ये चीटिंग करना है एक दूसरे को खुशी से, तो खुशी से कोई घर नहीं बेचता, खुशी से कोई सूद पे पैसा नहीं लेता, ये आयत वहां फिट क्यों नहीं होती? वला तुतियो वो अमरल मुसरिफीन, ये इसराफ करने वालों का, ये हद से ज्यादा गुजर जाने वालों का की इतात मत करो, ये जो बड़े लोग कर रहे हैं उनकी तरह की शादियां मत करो, ये आयत वहां फिट क्यों नहीं होती? वला तुबज़िरु इन्नल मुबज़िरीन कानू इख्वानश शयातीन, के तब्ज़ीर करने वाले शैतानों के भाई हैं, ये आयत ये शादियों पे फिट क्यों नहीं होती? इसराफ और तब्ज़ीर क्या है? इसराफ ये है कि ये ऐनक जो है ये 2000-3000 रुपए में बहुत अच्छी ऐनक मिल जाती है, लेकिन 2 लाख की ऐनक लगाते हैं बादशाह लोग, लगाते हैं मिनिस्टर लगाते हैं, लेकिन ये जो 20,000-2,000 की ऐनक को 2-2 लाख में खरीदना, ये तब्ज़ीर है। ये आयतें फिट क्यों नहीं होती अजीजा ने मोहतरम? दरअसल मिस इंटरप्रिटेशन जो आयत का हो रहा है वो अपने मकसद के फतावे जारी करने का होता है। जिस चीज पे आपका मिजाज नहीं बनता उसके बारे में आप जायज नाजायज की, जिस चीज पर आप कहना चाहते हैं उसके लिए तो कोई भी आयत, कोई भी हदीस, कोई भी सुन्नत वगैरह गजट के लेकर आते हैं, लेकिन जो चीज को आप पेश करना नहीं चाहते उसके लिए कोई दूसरी आयत एक्सेप्ट करना भी नहीं चाहते। दरअसल ये प्रॉब्लम है, यहां सकता नशियान मिन गैर निसियान अप्लाई नहीं हो सकता। अल्लाह के नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियां मौजूद हैं, उनका जो तरीका है वो हमारा तरीका है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला खाने जहेज को मंगनी को बताना भूल गया था, लिहाजा जो चल रहा है चलने, तो ये नहीं हो सकता। अजी मोहतरम शेख साहब, दूसरी बात जो आपने फरमाई है ये बहुत खतरनाक बात है। आपने फरमाया कि जो कौम की या किसी जमात की आदत है उसके ऊपर हुरमत का हुक्म नहीं लगाया जा सकता। यकीनन ये आपने बेख्याली में कहा होगा, वरना इस बात में बहुत सरीह गुमराही मौजूद है। कौम या जमात से आपका मुराद क्या है? किसी भी मुसलमान के कलमा पढ़ लेने के बाद वो कौम रसूल हाशमी का फर्द है, वो इंडियन पाकिस्तानी नहीं है, वो सऊदी मसरी वगैरह नहीं है, पहले कौम रसूल हाशमी का फर्द है, और जमात उसकी वही जमात है जिसके अमीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। देखिए अगर लिबास का मामला है, आप हैदराबाद आएंगे तो यहाँ कुर्ता पैजामा महजब है, शेरवानी लिबास महजब है, लेकिन अरब जाएंगे तो वहां पर तोप और गोत्रा पहनते हैं, लेकिन यहां पर अगर आप हैदराबाद में तोप पहनकर फिरेंगे तो आपको सर्कस का जोकर समझेंगे। इसी तरीके से वहां पर अगर अरब कोई कुर्ता पैजामा फिरेगा तो उसको या रफी कहकर उसको डिग्रेड करेंगे। लाहौर चले जाएंगे तो वहां पर कुर्ता शलवार खमीज मिलेगी। बंगाल में जाएंगे तो औरत की खूबसूरती या ब्यूटी जो है वो बिंदिया लगाने में है, लेकिन हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों में या पाकिस्तान में बिंदिया लगाना हिंदुओं की निशानी है। आदतें ये हो सकती हैं, आदत जिसको कहते हैं चलन या ट्रेडिशन को, और ये मुहाम के साथ या जमात के साथ बदल जा सकती हैं, लेकिन वो आदत जो नबी के जो हलाल और हराम में शामिल है, जिसको शरीयत में बड़ा अहम मुकाम है, उसमें जमात या किसी कौम के आदत को कंसेशन नहीं दिया जा सकता बिल्कुल, क्योंकि जो हुक्म मौजूद है जिसके अंदर। जैसे अगर कोई कहे कि देखिए मैं कौम रसूल हाशमी का आदमी हूं, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा हूं, लेकिन मेरी शादियां मैं रामचंद्र जी सीता के तरीके पे करना चाहता हूं, जहेज जारी रखना चाहता हूं, क्या वो इस्लाम में है या खारिज हो गया? अगर कोई कहे कि नहीं मैं कौम रसूल हाशमी में बिल्कुल दाखिल हूं, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा हूं, लेकिन मेरा माशी निज़ाम यहूद नसारा की तरह सूद पर मबनी होगा, क्या उसको आप इस्लाम में रखने की इजाजत देंगे? हत्ता के ये कौम या जमात को अलग करके अपने लिए जायज़ जो करने का सिलसिला है तो सऊदी में भी है। हमने शादी के अहकामात के बारे में सऊदियों से बात की, कई उलमा ने कहा कि वल्लाह इंता सही, तुम सही कह रहे हो, लेकिन नहनु कबीले गहतानी, नहनु कबीला हरबी, हम लोग गहतानी कबीले के हैं, हम लोग हरबी कबीले के हैं, हमारे कबीले में ऐसा नहीं होता, हमारा कबीला बिल्कुल मुख्तलिफ है। फिर आपने एक बात, यही बात जो आपने फरमाई है कि कौम या जमात के ऊपर हुरमत का हुक्म नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि कौम या जमात से जाहिर है कि फिका का ही फतवा फॉलो कर रहे हैं आप, कि जो अक्सरियत करती है उसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, माइनॉरिटी को नजरअंदाज किया जा सकता है। तो आप कह रहे हैं कि कौम अगर करती है पूरी, यानी कौम की जो आदत है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि कौम की आदत तो फातिहा, चहलुम, ज़ियारत, बरसी, और सबसे बड़ी बात मीलादुन्नबी, जिसको मसर में, शाम में, तुर्की में, ईरान में, हर जगह मनाया जाता है, आपको इसकी इजाजत देनी पड़ेगी, क्योंकि आपके नुक्ते नजर से ये सब चीजें जायज नहीं है, लेकिन ये कौम की आदत है। उसी तरीके से बर्थडे है, एनिवर्सरी है, वैलेंटाइन डे है, न्यू ईयर है, ये तमाम चीजें भी कौम की आदत में शामिल हैं, और ऐसी कई चीजें शामिल हैं जिसकी आपको इजाजत देनी पड़ेगी, लेकिन आप तो बहुत सख्ती से मना करते हैं। क्यों? हम फातिहा का मिसाल ले लीजिए, आप फातिहा आपके नजदीक खतई जायज नहीं है, ये एक बिदत है, और आपके पास दलील ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या सहाबा ने या ताबईन ने कभी फातिहा का अमल नहीं किया।
ठीक है, हम जायज़ नाजायज़ फातिहा के बारे में बहस नहीं कर रहे। नुक्ता ये है कि जब आप कह रहे हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सॉरी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने कभी फातिहा नहीं दी, इस बुनियाद के ऊपर आप फातिहा को बिदत कह रहे हैं, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि मंगनी क्या अल्लाह के नबी और सहाबा ने की? क्या ये शादी का खाना किसी बेटी की शादी में अल्लाह के नबी ने दिया? उम्मातुल मोमिनीन के किसी वालिद ने शादी के किससे शादी हो रही है? नबी से शादी हो रही है उनकी बेटी की। इससे बड़ा मुकाम क्या होगा, इससे बड़ा एहतराम क्या हो सकता है किसी खानदान के लिए? लेकिन क्या किसी ने खाना दिया? जब नहीं था, आप इसको खुशी से देने के नाम पर जायज जो कर रहे हैं, किस बुनियाद पर कर रहे हैं? बखुदा नबी के तरीके पर तो नहीं कर रहे हैं, सहाबा के तरीके पे तो नहीं। बात की अगर सहाबा बात की अगर असहाब और उलमा और फुखा के उस पर कर रहे हैं, तब भी ये बिदत इसलिए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नहीं किया। अब देखिए बात वही बात आती है, उस दौर का फतवा अलग था, मिजाज अलग था, सहाबा मुख्तलिफ उलमा और फुखा ने जैसे सनाइया है, जैसे फतावे नजीरिया है, उन लोगों ने उन हालात का कंसीशन करके इजाजत दे दी कि खुशी से अगर कोई थोड़ा बहुत खिला देता है, थोड़ा बहुत जायज देता है तो ठीक है। लेकिन अब हालात ये बदल गए हैं कि अब खुशी से आप दें या ना दें कि नहीं चलेगा, अब जहेज मस्ट मस्ट मस्ट, शादी के दिन का खाना मस्ट है, और जहेज भी और खाना भी खुशी से देना मस्ट है। अगर आप ये कह के दिए कि मैं खुशी से नहीं दे रहा हूं, तो आपकी बेटी की शादी कभी हो ही नहीं सकती, जहेज के बगैर शादी नहीं हो सकती। हो तो जाती है, लेकिन किसी ऐसे आदमी से जो माजूर है, उम्र रसीदा है, या अपाहिज है, या फिर उसकी बीवी मर गई है, दो बच्चे छोड़कर बीवी भाग गई है, उससे शादी मुमकिन है। आदमी रिश्ता उसी के पास भेजेगा जो खुशी से खाना खिला सकता है। फिर ये सब कुछ जो हो रहा है वो इस बुनियाद पर हो रहा है कि लोग क्या कहेंगे। देखिए जब कौम का चलन, आप खुद कहते हैं ना कि ये यहूदो नसारा की वैलेंटाइन वगैरह बिल्कुल जायज़ नहीं है, इसलिए कि यहूदो नसारा की आदतें हैं ये, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये शादी ब्याह में शिर्क है या नहीं। देखिए आदमी को सब कुछ पता है, फजूल खर्ची हराम है, ये सारी रस्में हराम है, ये उसको सब सब सबको पता है, लेकिन फिर भी इसलिए मजबूर है करने के लिए, वो देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, कोई भी हो, मजबूर इसलिए हो रहा है कि नंबर वन रीजन उसकी औरतें उसको मजबूर करके रखती हैं, क्योंकि उसने अपनी औरतों से खुद जहेज लिया है, उन अपनी औरतों के बाप से खाना भी वसूल किया है, तो वो औरतों की वजह से मजबूर है। दूसरा ये है कि आज के दौर का सबसे बड़ा शिर्क, लोग क्या कहेंगे, ये शिर्क है, वो मिनिस्टर हो या कोई भी हो। आप कहते हैं कि तकब्बुर के बगैर अगर कोई खिलाता है, क्या पहली बात तो ये है कि वो लिख के देगा आपको कि मैं तकब्बुर से नहीं खिला रहा हूं? सबूत क्या है तकब्बुर के बगैर? सबूत सबसे बड़ा ये है कि आप रास्ते से गुजरते हुए जितने शादी खाने मिलेंगे आपको, कोई शादी खाना 2 लाख का है, कोई शादी खाना 5 लाख का है, कोई शादी खाना 10 लाख का है, हर आदमी अलग अलग शादी खानों में क्यों कर रहा है? जब 2 लाख के शादी खाने में तकरीब हो सकती है तो 10 लाख का क्यों? हर एक का अपना अपना स्टेटस है, ये शादी खाने एक का स्टेटस का ऐलान कर रहे हैं। इसलिए कोई भी आदमी हो, चाहे रक्षे वाला क्यों ना हो, अगर उसका बस चले, अगर उसको खैरात और ज़कात देने वाले खूब मिल जाए, तो वो 10 लाख वाले शादी खाने में इसलिए करेगा कि उसको स्टेटस बता के अपनी बेटी का स्टेटस कायम करना है ससुराल में। आप कह रहे हैं रियाकारी ना हो, ये रियाकारी नहीं तो और क्या है, ये रियाकारी का सबसे बड़ा ऐलान है। फिर आप ही ने फरमाया कि लोगों ने इन अहकामात में बेतेदालियां करके खराबियां पैदा की हैं, लोगों ने नहीं पैदा की हैं। अनार अगर बोएंगे तो अनार ही उगेगा, जाम और आम उसमें नहीं आ सकता। ऐसे ही चोर दरवाजा जब आपने खोल कर दिया है और चोर अंदर आ चुके हैं, अब आप उनको समझा रहे हैं कि चोरी बुरी बात है, इसराफ नहीं होना चाहिए, ज्यादा चोरी नहीं करना चाहिए। आपको क्या आप चोर चोर आपकी बात को सुनेंगे? दरवाजा खोल के क्यों दिया था आपने? आपने जब खुशी से देने और लेने को जायज कर दिया, अब आप चोरों को नहीं रोक सकते। अब हर आदमी अपनी इस्तेताद के मुताबिक करेगा। नबी की इस्तेताद क्या थी वो लोगों को नहीं चाहिए। नबी का खानदान बड़ा था, नबी का सर्कल बड़ा था या नहीं था, उससे बहस करना ही नहीं चाहता वो। नबी का वलीमा, हजरत अली का वलीमा 25 आदमी का था, उससे कोई बहस नहीं। मेरा जो इस्तेताद है, मेरा जो खानदान है, मेरा सर्कल है, मैं उसके मुताबिक करूंगा, ये आदमी कहता है। क्योंकि चोर दरवाजा खोलकर किसने दिया? ये उलमा ने दिया। फिर आपने एक बहुत अहम बात फरमाई है कि इन शादियों के मौके पर शिरकत करने के बारे में जब एंकर ने सवाल किया, तो आप फरमाते हैं कि शरान इसमें कोई कबाहत नहीं। शेख साहब, अगर आप शरान का लफ्ज इस्तेमाल किए बगैर ये बात बयान कर देते तो हम आपकी जाती राय कहकर सुन लेते, लेकिन शरान का लफ्ज बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। शरान
कुरानन के अलावा कुछ नहीं है। शरान का क्राइटेरिया कुछ तो होगा ना, शरान का क्राइटेरिया ये नहीं हो सकता कि फतावे नजरिया के दौर में ये हालात थे, या फतावे आलमगीरी में ये लिखा है, या फला आलिम ये फरमाते हैं, और ना शरान ये देखा जाएगा कि वो कौम की आदत है या जमात। आदत का क्या मतलब है? आदत तो हमारे मुशरिकों की, ये हिंदू तहजीब है, तो क्या हिंदू तहजीब की आदत को आदत कहेंगे हमारी कौम की सिर्फ इसलिए कि हम उनके साथ रहते हैं? नहीं, शरान सिर्फ कुरानन हो सकता है, शरान सिर्फ रसूलुल्लाह की सुन्नत, शरान सिर्फ सहाबा का जो तरीका है, शरान सिर्फ ये होगा। आपका शरान कहना दरअसल ये क्या है कि इसमें उलमा जो होते हैं, मशायखीन जो होते हैं, क्योंकि उनके सामने मजमा कसीर होता है सुनने वालों का, सुनकर सर झुका देने वालों का मजमा कसीर होता है, तो उसकी वजह से एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट जो उलमा पर या मुखरीन या वाइजीन या मुर्शिदीन के ऊपर ये होता है कि वो चूंकि जानते हैं कि लोग उनकी बात को फतवा ही समझते हैं, उनकी बात को शरान ही समझते हैं, तो इसलिए तकिए कलाम के तौर पर हर बड़ा आलिम जो है अपनी बात को कह देता है शरान है, इजमा इसके ऊपर इजमा है, इसके ऊपर सारे मसलक मुत्तफिक हैं, वो अपनी तरफ से कहता है, ऐसा कुछ होता नहीं। तो ये लफ्ज शरान, फिर अगर ये लफ्ज शरान है तो इसका तस्करा साहब रसुल्ला की शादियों में होना चाहिए, बेटियों की शादी में होना चाहिए। चले, हम अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहते, अहले हदीस ही के दो इंतहाई अहम उलमा शेख जावेद, हाफिज जावेद उस्मानी जो कर्नाटक से ताल्लुक रखते हैं, और इनकी नजर में क्या ये शादियों की बारातों में खाना खाना जायज है या नहीं जायज है, ये आप खुद सुनिएगा। कहा कि कोई दावत इस्लाम में नहीं है, तसव्वुर में भी नहीं है, जो हमने बना लिया है। दावत एक की है जो वलीमे की, निकाह की कोई दावत नहीं है। कहा वो बड़ा सा बड़ा मुल्ला आके खाए, बड़ा सा बड़ा मुफ्ती आके खाए, ये दलील हबगिर नहीं बन सकती। मैंने जब कहा कि बस लोगों ने कहा कि मौलवी साहब वो आए ना, आए तो क्या दलील बन जाती? दावत कहां दी अल्लाह के रसूल ने और सहाबा ने कहां दी निकाह की दावत? कहा वो खाने की हो या निकाह अटेंड करने की हो, दोनों दावत नहीं है, दोनों जरूरी नहीं है। जहां ऐलान हो सकता है वहां पहुंचे, ऐलान कर दे, मसला खत्म। मसलन आप क्या है, जोहर की नमाज पहुंचे और कह दिया कि वहां के इमाम को बेटी का निकाह है, बेटे का निकाह है, कह दीजिए। जो लोग हैं बैठ गए, चार पांच जो भी थे, निकाह हो गया, हो गया बस। खुसूसी रोका, खुसूसी दावत, जरा लेट दिए तो उन्हें मरोश लेता, उन्हें लेट दिए तो इन्हें नहीं आता, मामों को नहीं दिए तो उन्हें नहीं आता, इसे जरा लेट दिए तो उन्हें नहीं आता। ये सब चीजें जो बना ली मुआशरे में, इसका कोई तसव्वुर नहीं है। उसी हजरत अली के वाकये को मैं कंटिन्यू करता हूं। जब मेहर दे दिया गया, मामला खत्म हो गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत अली आए कहा बैठ जाओ, नमाज के बाद कहा बैठ जाओ, मेरी बेटी का निकाह करना है, बस वहीं बिठा दे। किसी को मालूम नहीं था। अब ये नमाज जो पढ़ने जा रहे हैं, उस नमाज के बाद हजरत फातिमा का निकाह है, किसी को नहीं मालूम था। अल्लाह के रसूल निकाह पढ़ा, ना दावत ना खाना। तो इसी तरह हम देखते हैं कि अब्दुर्रहमान बिन औफ की शादी हुई, मदीने में थे, मालूम ही नहीं हुआ अल्लाह के रसूल को, बहुत दिन बाद आके नमाज पढ़ रहे थे। तो वो दुल्हा वाला एक इतर होता था, जिससे क्या है, दुल्हा उमूमन लगाता था वो इतर, तो उसका रंग लगा हुआ था, रंग रंगीन था, तो वो रंग लगा हुआ था। कहा कि क्या रंग है, शादी कर ली? कहा कि शादी कर ली, शादी कर ली, कोई दावत नहीं, कोई खाना नहीं। कहा है, मदीने में है, और कौन है? अब्दुर्रहमान बिन औफ। कौन? अशरतुल मुबशरा के अंदर आने वाले हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली के बाद पांचवा दर्जा अब्दुर्रहमान बिन औफ को है। इतने खास सहाबी, निकाह कहां हो रहा है भाई? मदीने में। अल्लाह के रसूल कहां है? मदीने में। लेकिन अल्लाह के रसूल को मालूम नहीं निकाह हुआ, सो अब्दुर्रहमान बिन औफ बुलाए भी नहीं और मालूम भी नहीं, और अचानक जब मिले तब पूछे अल्लाह के रसूल निकाह हो गया तुम्हारा? कहा कि निकाह हो गया, तो हमें तुम्हें रहते तो क्या कर लेते? उन्हें रुसले को बैठ जाता था, ऊंचे तुम्हारे खबर को भी नहीं आऊंगा, तेरे जनाजे को भी नहीं आऊंगा, बोलने को क्या क्या काम कराना रहता? कुछ भी नहीं, नहीं बुलाए, बुलाना है नहीं ना, बुलाना है इस नहीं ना भाई, शादी कर। अल्लाह के रसूल पूछे तो क्या पूछे, क्या लिए, कितना जहेज, हाँ कितने सरवन का माल डाले, पूछे क्या दिए, मेहर दिया? कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल दिया। क्या दिया? सोना दिया। कितना दिया? एक खजूर के बीज के उतना। अच्छा,
चलो 10-15 ग्राम तो हो गया वो भी। तो इससे ही मालूम होता है कि हालांकि उस वक्त सबसे गरीब तर अब्दुर्रहमान बिन औफ, उनके पास कुछ नहीं था, वो मक्के से हिजरत करके आए थे। वो भी दरअसल क्या है, 15 ग्राम या 20 ग्राम का सोना दिया तकरीबन। कहा कि अच्छा, निक्के में क्या मटन पलो बिरयानी मुतंजन नहीं, पूछे तो क्या पूछे, वलीमा किया? कहा कि नहीं। कहा कि औलिम वलो बिशातिन, वलीमा करो एक बकरी ही क्यों ना हो। क्यों बोला ये? उस जमाने में सबसे ज्यादा गरीब तर कोई घर होता तभी उसके पास एक बकरी तो रहती थी। जैसे हमारे पास क्या नहीं रहेगा तभी एक साइकिल तो रहती ना, कम अज कम एक वॉचमैन का भी एक साइकिल रहती ना, वैसे ही बकरी वहां उस जमाने के लिहाज से सबसे गरीब तर रहा तो भी एक बकरी तो रहती थी अपने घर में, उन्हें ना देती उससे ना जिंदगी चलती, वो देहाती माहौल था। तो फरमाया कि वलीमा कर एक बकरी क्यों ना होगा, तो क्या मतलब कितना ही गरीब क्यों ना हो वलीमा कर। तो वलीमे की एक दावत के अलावा कोई दावत नहीं, कोई दावत नहीं है इस्लाम में। ये वाज़ेह हो गया कि खुद अहले हदीस के उलमाए हक के नजदीक शादी के दिन लड़की के वाली से जो खाना खिलाया जा रहा है वो जायज नहीं है, उसमें शिरकत भी जायज नहीं है। तो जब बारात के दिन जायज नहीं है तो मंगनी में भी जायज नहीं है, वो जुमा की में भी जायज नहीं है। अब शेख साहब हमें माफ फरमाइएगा, लेकिन बात कहनी बहुत जरूरी है। एक बात जो आपने कही है वो बहुत खतरनाक लतीफा भी हो सकता है। देखिए आपने कहा, आपसे सवाल किया एंकर ने कि बाज़ लोग 200 आदमी 400 आदमी के साथ आ जाते हैं तो क्या ये जायज है? तो आप फरमाते हैं कि शर्तन 200 आदमी 400 आदमी लेके जाना और ये शर्त के साथ जाना कि मेरे हमारे इतने आदमियों को आप खिलाएंगे, ये जायज नहीं है। और इसकी दलील में आपने वो हदीस पेश फरमाई कि कुल्लु शर्तिन लैसा फिल किताब फहुवा बातिल। बिल्कुल सही हदीस है, बिल्कुल सही बात आपने कही है कि मगर शर्तन बारात को ले जाना जायज नहीं, लेकिन आप कहते हैं कि हाँ इत्तलान जायज है। यानी आप अगर कह दें कि भाई आप परेशान ना हो, उम्मीद है कि 200 आदमी आ जाएंगे। आप ये वीडियो दोबारा सुनिएगा, आप कह रहे हैं कि आप लड़की वालों से कह रहे हैं कि आप परेशान ना हो, उम्मीद है कि 200 आदमी आ जाएंगे, तो ये जायज हुआ। अगर पुलिस वाला मुलजिम को ये कहेगा कि आप परेशान ना हो, उम्मीद है कि आपको 2-4 थप्पड़ 2-4 लात और 2-4 घूंसे मारे जाएंगे, ये वही बात है ही नहीं है। आप लड़की वालों से जो कह रहे हैं, आप फर्ज करें लड़की वाले हैं, आपके लड़की के होने वाले शौहर के लोग कह रहे हैं कि आप 200 आदमियों के साथ आ रहे हैं, इसका क्या मतलब, क्यों कह रहा है वो? इत्तला तो ये होनी चाहिए थी कि हम 200 आदमी के साथ आ रहे हैं और फलां होटल में इनके बुक कमरे बुक कर दिए हैं और फलां रेस्टोरेंट में इनका खाने का भी हमने पूरा इंतजाम कर दिया, हम सिर्फ 5-6 आदमी आपके घर आएंगे दुल्हन को लेकर जाएंगे, इसको बोलते हैं इत्तला। क्या पूरे हिंदुस्तान पाकिस्तान में कोई एक आदमी ने भी इस इत्तला दी है? ये 200 आदमी आने की इत्तला क्यों देते हैं? इत्तला नहीं, ये तो बातचीत में तय होता है, एग्रीमेंट होता है, बार्गेनिंग होती है, इतने आदमी होंगे कहकर। और अगर फर्ज करें आपकी लड़की के होने वाले शौहर के लोगों ने कहा कि हम 200 आदमी लेकर आ रहे हैं, आप सोचिए, आप वो 200 आदमी आपको ये सोचना लाजमी होगा कि वो 200 आदमी आएंगे तो मस्जिद में तो नहीं आ सकते, इतने लोग खाने का वक्त हो जाएगा, मस्जिद में तो आप खाना नहीं खिला सकते, अब आपको शादी खाना शादी हॉल लेना पड़ता है, फिर 200 आदमी जब उनके आएंगे तो आपके लोग शिकायत नहीं करेंगे, लिहाजा आपके 200 आदमी को शरीक करके अब 400 आदमी हो गए, फिर अब आप स्टेज भी सजाना आपके लिए लाजमी हो गया, फिर कोई मेहमान 5-10 मेहमान आते तो उनके लिए कोई बघारा खाना कोई रोटी कोई सालन वगैरह पेश कर सकते थे, लेकिन अब आपको बिरयानी और कबाब वगैरह का इंतजाम करना पड़ेगा, फिर जब इतना मजमुआ जमा हो रहा है तो आप हजरत फातिमा की तरह पेवन लगे हुए कपड़ों में तो दुल्हन को नहीं बना सकते ना, आप उसको ब्यूटी पार्लर भेजनी पड़ेगी, उसका एक रात का जोड़ा कीमती लेना पड़ेगा। आप देखते जाइए कितने हराम कितने तफजीर और कितने इसराफ के रास्ते खोल दिए आपने, ये तो पूरे हरामकारी के रास्ते खोल दिए आपने। फिर इत्तलान अर्ज है कि इत्तला का क्या मतलब होता है? तो मैं हमारी दरख्वास्त है कि आप इस सिलसिले में ये दोबारा इस पर गौर कीजिएगा, क्योंकि ये इत्तला भी एक जुल्म है। वो आदमी कर्जे लेने पर मजबूर हो जाएगा, वो आदमी बहुत कुछ करने पर मजबूर होगा जो आपके आज आपके सामने है, और किसी को मशक्कत में डालना जुल्म है और जुल्म हराम है। तो इस बुनियाद के ऊपर ये जायज बिल्कुल नहीं हो सकता। फिर आपने एक और जुल्म किया है, वो ये है कि
शादी के दिन के खाने को आपने मेहमान नवाजी की हदीस के जरिए साबित करने की कोशिश की। बिल्कुल सही हदीस, गलत जगह आपने फिट की। मेहमान अलग चीज़ है, मदऊईन अलग चीज़ है, शादी में आने वाले लोग मेहमान नहीं होते। इसका तफसीली जवाब हम हमारी अगली वीडियो में, जो एडवोकेट फैज साहब औरंगाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी वीडियो में पूरी तफसील से दिया है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक दो बातें याद रखिए, शादी में आने वाला मेहमान नहीं है, मदऊ किया गया है, जा के उसके घर पे दावतनामा उसको पेश किया गया है। अचानक अगर आ जाता तो उसको मेहमान कहते हैं। फिर दूसरी बात, ये लोग जितने लोग आए हैं 200 आदमी 400 आदमी, ये दुल्हा या उसके बाप की दावत पर आए हैं, लड़की के वालिद के खर्च के बुलाने पर नहीं आए। ये मेहमान किसके हैं? ये दुल्हा वाले के मेहमान हैं। लेकिन दुल्हा वाले खिला रहे हैं किसके अकाउंट में? लड़की के। तो ये लड़की वालों के मेहमान नहीं है। आप किस बुनियाद पर कह सकते हैं मेहमान नवाजी, जबरदस्ती की मेहमान नवाजी? अचानक इतने आदमी आ गए और अचानक भी नहीं आ रहे, बोल के आ रहे। तो ये मेहमान नवाजी दुल्हा को करना चाहिए, लेकिन करवा रहे हैं दुल्हन के वालिद से। कुल्लू शर्तिन लैसा फिल किताबी फहुआ बातिल। ये लड़की वालों के, लड़की की के बाप से ये शर्त मनवाई गई, हमारे 400 आदमी आएंगे, आप उनको खाना खिलाएंगे। उसने यस कहा, मजबूरन कहा, तो मसलहतन कहा, आप 500 आदमियों को जमा करके लेके जा रहे हैं, चलो शान से उसके लड़की के बाप को लूटेंगे। ये मेहमान नवाजी बिल्कुल नहीं है। तफसील तो हजरत शेख क्या नाम है, फैज, एडवोकेट फैज की तफसील वीडियो में आपको मिल जाएगी। लेकिन एक सवाल फिर भी रहता है, अगर इतने मेहमानों का फर्ज कर लें जो लड़के के हैं लेकिन खिला रहा है लड़की का बाप, शरअन जायज भी हैं, तो क्या अखलाकन जायज हो सकता है? आप ये भी फरमाते हैं कि अगर लड़का जबरदस्ती मांग रहा है, जहेज जबरदस्ती ले रहा है, तो ये गुनाह है। आज कौन सा ऐसा एजुकेटेड भिखारी है जो बोल कर मांग रहा है? कोई डॉक्टर बता दीजिए, कोई इंजीनियर बता दीजिए, कोई वकील बता दीजिए जो मांग के ले रहा है। मांग के लेने वाले वो रक्षा वाले टैक्सी वाले होते हैं वो, लेकिन ये जो बड़े ओहदेदार होते हैं, बड़े तालीम याफ्ता होते हैं, या बड़े ताजिर होते हैं, ये बड़े ये उन आम लोगों की तरह भिखारी नहीं होते। ये कल्चर्ड भिखारी होते हैं, ये महजब भिखारी होते हैं। ये रिश्ता उस जगह भेजते हैं जहां से उनको पता है कि आना ही आना है, और फिर आप कहते हैं कि अगर मुनकरात हो, बाजा गीजा हो, तो नाजायज है। नहीं, अल्लाह के नबी के तरीके से हटकर जो भी किया वो आज बहुत छोटा नाजायज जो नजर आ रहा है, कल बहुत बड़ा होने वाला है। कल फतावे सनाइया, फतावे नजीरिया के जमाने में थोड़ा बहुत खाना, एक आध साइकिल देना जायज हो गया था, छोटा था तो नाजायज उस वक्त भी, लेकिन उस वक्त की मसलहत थी। लेकिन आज वो बड़ा होते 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 एक सांप जाके अजदा बन चुका है। आज आप कोई भी चीज को नाजायज को फिर इंकरेज करेंगे तो ये आइंदा 15-20 साल के बाद आपकी हमारी नस्लों को तबाह करके रख देगा। अब आइए शेख मसूद हसन फैजी साहब की दूसरी वीडियो की तरफ। इसमें एंकर ने सवाल किया कि क्या दावत में जाने से पहले पूछा जा सकता है कि ये जहेज, आपने जहेज लिया तो नहीं है? इसके जवाब में मौलाना शेख साहब फरमाते हैं, पहले ये वीडियो देख लीजिए आप जी। अगला सवाल है, साथी पूछते हैं कि अगर कोई शादी की दावत लेकर आए तो क्या हमारे लिए पूछना जरूरी है कि वो जहेज ले रहा है या नहीं ले रहा है? और इसी तरीके से अगर कोई जहेज लेता है तो क्या हम उसकी दावत को कबूल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? भाई देखिए, ये चीज मसलहत के पेश नजर होगी, ये चीज मसलहत के, क्या वहां की जमात ने, वहां ग्रुप ने हराम एक तय कर दिया है कि ये जो आदत बुरी हमारे यहां फैली है उसके कबाई काट किया जाए लोगों को, है ना? तो ठीक है, इसलिए कि मुजर्रद जहेद कोई खुशी से अगर अपनी दे रहा है कि नहीं है, किसी और उसमें कोई शरई खिलाफ वर्जी नहीं है, तो एक आम हुक्म लगा देना जैसा कि आज लोग लेकर के चलते हैं, ये बात सही नहीं है। हाँ ठीक है, अगर कहीं के लोग अहले इल्म समझदार सरकर्दा हजरात ये फैसला कर दें कि हाँ भाई इससे बड़ी बुराई फैल रही है, गरीबों की दिल शकनी के शिकनी के साथ साथ उनकी बेटियां बेशादी के रह जा रही हैं, लिहाजा इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए, इस पर पाबंदी लगाई जाए। अब अगर कोई फिर ऐसा करता है तो, या आपको मालूम हुआ कि हाँ ये जो है वो जबरदस्ती वो नहीं देना चाहते माँ बाप जो है, लेकिन फिर भी जबरदस्ती ये मुतालबा कर रहा है और नाजायज काम कर रहा है, तो ठीक है, ये गुनाह का काम है और ये मसलहत पर होगा। क्या हमारे ना लेने से उस पर कोई असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? यानी यही जहेज के हुक्म में वो सारे रुसूमात भी आएंगे? हाँ, सारे रुसूमात भी आएंगे उसी के हिसाब से, इल्ला ये कि वहां पर कोई मुनकर जाहिर हो, जैसे रुसूमात में है कि डांस हो जाए, गाना बाजा हो तो नहीं जाया जाएगा, इसलिए कि ये क्या है, ये हासिल और क्या है, जाहिर है जी। आपने वीडियो देखी, शेख साहब ये फरमा रहे हैं कि
जो ऐसी शादी में जाना या जहेज का लेना देना ये चीज जो होगी इसका मसलहत से ताल्लुक है, पॉइंट टू बी नोटेड, सुन्नत से ताल्लुक नहीं है, मसलहत से ताल्लुक है। और शेख साहब फरमाते हैं कि अगर अहले इल्म की जमात मिलकर ये तय करे कि ऐसी शादियों से चूंकि बहुत सारी बुराइयां पैदा हो रही हैं लिहाजा ऐसी शादियों का बायकॉट किया जाएगा तो बायकॉट करेंगे सारे के सारे। यानी कि सहाबा नबी की शादियां कैसे हुई, सहाबा की शादियां कैसे हुई, वो हमारे लिए हुक्म बनता है या नहीं बनता है उससे हमें कोई गरज नहीं है। हाँ, अहले इल्म मिलकर फैसला करें कि ऐसी शादी में जाना जायज नहीं है या बायकॉट करेंगे तो फिर वो मसलहत के पेश नजर ये होगा कि उसका बायकॉट किया जाएगा। सवाल ये पैदा होता है कि उलमा की जमात जो भी फैसला करे वो बात की बात है, क्या ये हदीस काफी नहीं है कि मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिन्हुम, जो जिस कौम की नकल अख्तियार करेगा वो उन्हीं में से होगा। जब मालूम है कि बारात को जमा करना नबी का तरीका नहीं है, हिंदुओं का तरीका, ये महारानी जोधाबाई से हमको मिला है, ये रामचंद्र जी और सीता जी की शादियों से हमको मिला है, क्या ये काफी नहीं है? इसके बावजूद अहले इल्म मिलकर फैसला करें तो बायकॉट करेंगे वरना नहीं करेंगे? ये तो जमीन से ताल्लुक रखने वाली बात है, ये तो अपने अखलाक से ताल्लुक रखने वाली बात है। और फिर आखिरी बात देखिए, जहेज क्यों इसी शिद्दत से हराम कहने पर मजबूर होना पड़ रहा है, क्यों ऐसी शादियों में जाना कतई नाजायज है? उसकी एक ही वजह है, इस्लाम ने मेहर दिया जिसको बात ही नहीं करना चाहते, हम तो उधार मेहर कह के ये पूरी शादी को जायज कर लिया है हमने। मेहर नेट नफ अदा करने का इतना सख्ती से हुक्म और वलीमा करने का सख्ती से हुक्म क्यों है? उसकी वजह यह है कि औरत जो अंधेरे जहालत के अंधेरे में गिरी हुई थी, पैदा कर दी, दफन कर देते थे, औरत के कोई राइट नहीं थे, वुमेन राइट वायलेशन इतना था कि औरत जानवर की तरह थी, इस्लाम ने औरत को मुकाम दिया और औरत को मेहर के जरिए अपनी मर्जी का ऐलान करने का हुक्म दिया। मेहर कीमत नहीं थी औरत की, और औरत चाहे वो लोहे की अंगूठी क्यों ना हो, चादर क्यों ना हो, या कुरान की आयतें याद दिलाना क्यों ना हो, पूरी सुन्नतों में कहीं उधार मेहर की कोई गुंजाइश नहीं है, सिर्फ इसलिए कि मेहर ऐलान है औरत की मर्जी का, औरत के स्टेटस का, विमेन राइट्स का। अब इसके अंदर थोड़ा बहुत जहेज और थोड़ा बहुत खाना जो खुशी से आप लोग जायज करने की कोशिश कर रहे हैं, ये मेहर की अहमियत को कत्ल करने के बराबर है, मेहर खत्म हो गया। क्योंकि जरा सोचिए कॉमन सेंस के साथ कि अगर मामूली सी भी जहेज देंगे, मामूली सा भी खाना दे देंगे, तब भी गरीब से गरीब आदमी 1-2 लाख का तो खर्चा करेगा, अगर चाहिए अब 1 करोड़ से कम है नहीं होने चाहिए, लेकिन अगर फर्ज कर लें 2 लाख भी शायद खर्च करता है वो, मेहर कितना होता है? प्रैक्टिकल बात करें, मैदान पे आए आप, ग्राउंड रियलिटीज देखें आप, प्रैक्टिकली होता है ये कि मेहर 11,000, मेहर 51,000। और आजकल जरा पैसे वाले और NRI बाहर से जो सऊदी दुबई से आए हैं उन लोगों में फैशन चला है 1 लाख रुपए देते हैं, और वो भी बहुत बेशर्मी के साथ सामने, इनके सामने सबको बताया कि खासी साहब के सामने 1 लाख रुपए ऐसे बताते हैं, चले ठीक है 1 लाख रुपए, लेकिन शादी कितने की लेते हैं आप? ये उलमा अगर जायज नहीं करते, खाना जायज है खुशी से देने के नाम पे, जहेज जायज है तो ये हराम हो जाता, कोई शादी में जहेज नहीं लेता, मेहर नहीं देता, लेकिन ये 1 लाख मेहर लेकर शादी कितने की ले रहे हैं? देखें अगर एक गरीब देहाती 2 लाख रुपए की शादी पर खर्च करता है और उसका मेहर होता है 11,000 रुपए, कॉमन सेंस यूज करके हमको सोचना होगा कि जो आदमी 2 लाख रुपये खर्च कर रहा है इस कमीने शख्स पर जो बगैर जहेज के शादी ही नहीं करेगा, क्या वो 11,000 रुपए अपनी बेटी को नहीं दे सकता? जो आदमी 20 लाख रुपए शादी कर रहा है, शादी पर खर्च कर रहा है, इसके लिए गाड़ी दे रहा है, पल्सर कार दे रहा है, सब कुछ दे रहा है, अरे वो सीधे सीधे अपनी बेटी को 1 लाख नहीं दे सकता? इतने ड्रामों की क्या जरूरत है? ये ड्रामे तो सारे कन्यादान के हैं, ये दक्षिणा तो हिंदू धर्म से आई है जिसके अंदर 3 किस्म की दक्षिणा, हदिया होता है, नजराना, खुशी से देने के 3 तरीके होते हैं, प्रभु दक्षिणा खुदा की भगवान के लिए दक्षिणा हदिया देना, तोहफा देना, दूसरी गुरु दक्षिणा गुरु को देना, तीसरा वरु दक्षिणा दूल्हे को देना। ये तो वो सिस्टम लाके आपने जायज करने की कोशिश की है उसको। बिलाल शेख मकसूद हसन फैजी साहब आप अकेले नहीं है, ऐसे कई उलमा हैं जिनके इस नर्म, हम ये नहीं कह रहे हैं इस्लाम के खिलाफ जा रहे हैं, लेकिन आपके मिजाज में जो नरमी है, ये तमाम उलमा जो तायद कर रहे हैं खुशी से देने की, एक बात जो नोट करने की है मुश्तरक है तमाम मसलकों में, वो ये है कि किसी भी तरह से जहेज को इंकरेज करना चाहते हैं, डिस्करेज करना नहीं चाहते, लड़की से कोई हमदर्दी नहीं है, मेहर की अहमियत से कोई हमदर्दी नहीं, लेकिन खुशी से दिए जाने वाले जहेज और खुशी से दिए जाने वाले खानों को बाकी रखने के लिए एक एलिमेंट है, अंसर पाया जाता है जिसको आप इंकरेज कर रहे हैं, इसको जब तक के खत्म नहीं करेंगे आज की शादियों की बर्बादी खत्म नहीं हो सकती। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि अल्लाह ताला हमको सही हिदायत नसीब फरमाए, सही सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर शादियां करने की हमको तौफीक अता फरमाए, और जो लोग
नाराज हुए हैं, अल्लाह ताला उनके दिलों को साफ कर दे, अल्लाह ताला उनको बजाय इसके कि इनके उलमा पर तनकीद करने की नाराजगी पैदा होने के उनके दिलों में हमदर्दी पैदा हो इस मसले से, और अल्लाह ताला हमारे उलमा और हमारे शियोख को हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वो हिकमत, वो दानाई, वो जसारत, वो दिलेरी नसीब फरमाए, जिनको राह चलते एक औरत ने टोक दिया था, जिसके जवाब में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ने अपना फैसला वापस लिया और कहा कि आज उमर को एक औरत ने बदल दिया, आज उम्र को एक औरत ने इस्लाह कर दी है। अल्लाह ताला हमारे शियोख और हमारे उलमा, हमारे मशायखीन, इन तमाम को हज़रत उम्र की हिम्मत नसीब फरमाए। वाफर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।